ये सब HMP के पिलर ड्रिल मशीन है, गियर वाले। ये पहला वाला मॉडल है HMP 15। इसमें 25 mm का टूल लगता है। इसमें स्पिंडल ट्रैवल है वो 6 इंच आएगा और सेंटर डिस्टेंस है वो 8 इंच मिलेगा। ये भी सेम HMP 15 मॉडल ही है, सिर्फ इसमें जो प्लेट है वो वर्किंग का राउंड लगाया हुआ है। वो रेगुलर स्क्वायर आता है, आपको राउंड चाहिए तो राउंड भी मिल जाएगा। ये वाला HMP 16 मॉडल है, 25 mm कैपेसिटी का, 6 इंच का ट्रैवलिंग और 8 इंच का सेंटर वाला मॉडल। इसमें भी आप अगर स्क्वायर प्लेट लगाना चाहो तो ये राउंड मॉडल में भी स्क्वायर प्लेट लग जाएगा। ये HMP 15 है, ये 15 में राउंड प्लेट वाला है। ये HMP 16 है। बाद में ये वाला मॉडल HMP 17 है। इसमें स्पिंडल ट्रैवल है वो 6 इंच ही आएगा और सेंटर डिस्टेंस है इसमें 10 इंच हो जाएगा। और ये फाइन फीड मैकेनिज्म वाला मॉडल है, इसमें हेवी गियर आएंगे सब। ये वाला मॉडल HMP 18 वाला है, इसमें 6 इंच का ट्रैवल है और 10 इंच का सेंटर है। ये स्क्वायर मॉडल है, ये राउंड मॉडल है। जो पहले दो वाले थे HMP 15 और 16, इसमें भी 6 इंच का ट्रैवल, 8 इंच का सेंटर। इसमें भी 6 इंच का ट्रैवल, 8 इंच का सेंटर। ये 15-16 है। वैसे ही सेम ये 17 और 18 है, इसमें भी 6 इंच का ट्रैवल है, 6 इंच का ट्रैवल और सेंटर दोनों में 10 का। ये राउंड वाला है, ये स्क्वायर वाला। ये 17 राउंड है, 18 स्क्वायर वाला है। बाद में ये HMP 19 सबसे हेवी वाला मॉडल है, इसमें 40 तक का टूल भी लग जाएगा। इसका ट्रैवलिंग 6 इंच है और सेंटर 10 इंच आएगा। ये 1 इंच का सबसे हेवी वाला मॉडल है। इससे भी हेवी ये आएगा HMP 20। इसमें 10 इंच का ट्रैवल है और 10 इंच का सेंटर आएगा। ये सुपर हेवी मॉडल आता है 25 mm के लिए। इसमें आप आराम से 40 mm का ड्रिल कर सकते हो।